ठंड किसको लग रही है, किसको? हाँ, हम लोग अभी मैग्नेटिक हिल जो बहुत कुछ सुना है, इस पिछली बार हम लोग चेक नहीं कर पाए थे शाम की वजह से, और अभी कोई गाड़ी भी नहीं मिल रही है। गाड़ी चेक करे, गाड़ी चेक हो रही है, चेक हो रही है, चेक हो रही है। इज गाड़ी बंद है, टोटल में है। इज इट वर्किंग और नॉट? अभी बंद है गाड़ी और चालू भी नहीं। हाँ, अब चालू। परफेक्ट। तो वर्क कर रहा है। सेम एक पॉइंट है गुजरात में। हाँ, हाँ? આ તો ઢાળા જ આ બાજુ છે. हाँ, ढाड़ा जा बात। Then you have doubt about that. ढाड़ा जा। Okay. And this is the point. एक काफे है, अदर इधर तो एक मैग्नेटिक हिल है जो हो रही है क्या चेक? गाड़ी चेक हो रही है। चलो यार ट्राई करो। बंद गाड़ी को वहाँ से लाते हैं, क्योंकि गाड़ी गाड़ी कहाँ आ रही है, कहाँ आ रही है? थोड़ा बस बड़ा बस जाएगा। रुक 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 चेक कर। भाई ट्राई कर, तो बाइक ट्राई कर, तो बाइक तो ट्राई कर, बाइक ले गया। ये रहा, ये आगे जाओ, आगे जाओ तो आगे जाएगा भाई, बाइक नहीं आएगी ना, पाँव तेरा आएगा। सेंटर रख। अगर ले ले सेंटर रखो। ओला कर दिया, आगे जाओ। ऐसे आप लोग को भेज दिया। न्यूट्रल कर दो। न्यूट्रल किया भाई। पकड़, बैलेंस तो करવું પડે ને। हाथ ले लो भाई, बता तो जोको। એક પગનો ટિકિટ નહીં હોય તો ફોર વ્હીલ ગાડી હોય ને તો ખેંચાય, ટુ વ્હીલ માં પગનો બેલેન્સ આવી ગયો એટલે પાછું ના જાય। થોડો ધક્કો મારવો પડે। પગ બોલો, हाथ ले दो, पग ऊपर ले ले दो। અમે હે ગાડી એક બાજુ એ તો પાછે હાથ રાખવો જ પડે ને, પાછે હાથ રાખો। ચલ પગ ઉપર લઈ લે, ના મારતા એમ ના મારતે, પગ ઉપર લઈ લે, લો તો ખરી, અરે આંગળી લાગશે, એમાં આંગળી લાગશે। देखते हैं क्या होता है फिर। और आज कोई ज़्यादा लंबा रूट नहीं था, लामायुरू से लेह तक सिर्फ 120 किलोमीटर है, तो इतना ज़्यादा लंबा रूट नहीं था, तो एकदम रिलैक्स मूड में थे। तो ऑलमोस्ट पूरा टीम एक दो गुटों में बट गया था, जिसको जहाँ मर्जी है वहाँ स्टॉप कर रहा है, जिसको जहाँ मर्जी है फ़ोटोग्राफी कर रहा है, तो अपने अपने तरीके से एंजॉय कर रहे थे सब।